फिर से मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। आज मैं बताने वाला हूँ अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं दोस्तों। अपने ही आवाज़ से अपने ही नाम का रिंगटोन बनाना बहुत बड़ी बात है। मैं आज वो सब कर दिखाऊंगा दोस्तों। डाउनलोड कर आपको चला कर दिखाऊंगा। आप भी डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो आप यूज करते हैं उसको खोल लें। मैं गूगल यूज करता हूँ। फिर से आप लिखेंगे .in। ये हो गया, सर्च करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हो रहा है। ये सर्च हो रहा है दोस्तों। देख लिया। यहाँ पर देखिए बहुत सारे नेम के हैं, इसमें से आपको मिल सकता है। अगर ना मिले तो आप यहाँ पर नहीं आ रहा है, देखिए सर्च एंड रिंगटोन। सर्च हो रहा है दोस्तों। वहाँ पर देखिए दोस्तों, सर्च कर लिया वो। ये दिख रहा है दोस्तों। इसमें अपना नाम लिखना है। जैसे मैं लिखता हूँ प्रिंस, मेरा नाम है प्रिंस। सर्च कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सर्च कर रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आ गया। देखिए आपका फ़ोन आ रहा है कृपया फ़ोन उठाई मिस्टर प्रिंस जी। देखिए मिस्टर प्रिंस पिक अप योर फ़ोन। प्रिंस पटेल, मैं तो पटेल हूँ नहीं, मिस्टर प्रिंस। तो मैं ये कर लेता हूँ। आपको भी यो डाउनलोड कर लीजिए। मैं इसको करता हूँ दोस्तों। देखिए यहाँ पर आ गया। देखिए डाउनलोड का बटन दिख रहा है, डाउनलोड, इसको टच कर देंगे। देखिए यहाँ पर आएगा डाउनलोड। ये डाउनलोड होने लगा। देखिए वो हो गया डाउनलोड। ओपन करते हैं गूगल प्ले म्यूजिक। आपका फोन आ रहा है, कृपया फोन उठाइए मिस्टर प्रिंस जी। आपका फोन आ रहा है, कृपया फोन उठाइए मिस्टर प्रिंस जी। आपका फोन आ रहा है, कृपया फोन उठाइए मिस्टर प्रिंस जी। देखिए दोस्तों, आप भी ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस लाल बटन को दबाकर अभी कर दे। उसके बगल में बेल आइटम होगा, उसको दबा ताकि आप देख सकें हमारी वीडियो पहले। थैंक यू दोस्तों। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर एंड सब्सक्राइब। उसके बगल में बेल आइटम होगा, उसको दबा दीजिए। बाय बाय दोस्तों।